लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। मौसम वैज्ञानिकों का दावा, अच्छी बारिश के लिए बस इतने घंटे एयर कीजिए इंतजार। मेरठ 4 दिन पहले अच्छी बारिश हो रही थी यहाँ, लेकिन इसके बाद से मौसम में इतनी गर्माहट आए, उमस हो रही कि लोग परेशान हाय उठे हैं। आधी जुलाई बीत जाने के बाद भी मानसून की अच्छी बारिश का इंतजार हर कोई कर रहा है, लेकिन मानसून के बादल आते हैं, एयर दबाव कम होने की वजह से बिना बारिश लौट रहे हैं। लेकिन मौसम विभाग ने जो नई संभावना जता रही है, उसमें वेस्ट यूपी में अच्छी बारिश होने का दावा किया गया है। बस कुछ घंटे इंतजार करना आएगा। वेस्ट यूपी में 24 घंटे बाद अच्छी बारिश के आसार। मौसम वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि वेस्ट यूपी में 19 और 20 जुलाई को मानसून की अच्छी बारिश होने जा रही है, यानी 24 घंटे एयर इंतजार करना होगा। लोगों को यह बारिश कई दिनों के लिए सुकून दिलाएगी। इस मानसून सीजन में अभी तक पिछले शनिवार को ही बारिश हो रही थी। इसके बाद से अधिकतम तापमान 35 डिग्री व न्यूनतम तापमान 26 डिग्री के आसपास चल रहा है। मेरठ के मोदीपुरम स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर यूपी शाही का कहना है कि तेजी से गर्मी बढ़ने के कारण मौसम में बदलाव आने वाला है। और बुधवार से यह बदलाव देखा जा सकेगा। इसलिए 19 और 20 जुलाई को वेस्ट यूपी में अच्छी बारिश आएगी और यह बारिश किसानों को भी राहत देने वाली होगी। तापमान में भी गिरावट आएगी।